बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम चेस्ट इन्फेक्शन, लंग्स के बारे में बात करेंगे, कफ़ के बारे में बात करेंगे और आज मैं आपको टॉप की 6 होम्यो रेमेडीज़ मेडिसिन ऐसी बताऊँगा कि जिनके इस्तेमाल से आपकी चेस्ट इन्फेक्शन और चेस्ट का किसी किस्म का कोई मसला वो ठीक हो जाएगा और ये लंग्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगी। और साथ साथ जो आपको मैं अलामात बताऊँगा उसमें से आपने वो अलामात नोट करनी है, सिम्टम्स नोट करनी है। अगर आपको इनमें से कोई सिम्टम है तो आप वो मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह वो काफ़ी उससे आप बेहतर फील करेंगे। हमारी जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया जो है वो बेसिकली खुश्क खांसी के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। गले में खुश्की रहती हो, खुश्क खांसी हो, उसके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ब्रायोनिया। उसके 10 से 15 कतरे आपने यूज़ करने हैं दिन में 3 टाइम पानी में डाल के। हमारी जो दूसरी मेडिसिन है वो है एंटीमोनियम टार्ट। ये भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है चेस्ट इन्फेक्शन के लिए। ये ब्रायोनिया के ऑपोजिट है, यानी ब्रायोनिया जहाँ खुश्क खांसी में काम करेगी तो ये अगर बलगम वाली खांसी है, छाती में खड़खड़ाहट है तो ये वहाँ पे ज़्यादा इफेक्टिव होगी। तो इसको आपने 200 CH पोटेंसी में इस्तेमाल करना है। बच्चे भी इस यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के लिए इसको 30 पोटेंसी में आप यूज़ करें, दिन में 10 से 15 कतरे आधे कप पानी में डाल के। और जो तीसरी हमारी मेडिसिन है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन, लंग्स को, फेफड़ों को बहुत ज़्यादा वो सपोर्ट करती है और वो जो मेडिसिन है वो है एस्पिडोस्पर्मिया। इसके ऊपर इंशाल्लाह अलग से मैं एक वीडियो बनाऊंगा इस मेडिसिन के ऊपर। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। फेफड़ों में ऑक्सीजन का लेवल कम हो रहा है, फेफड़े हमारे वीक हो रहे हैं, लंग्स वीक हो रहे हैं, तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा उसको सपोर्ट करती है फेफड़ों को। अगर तो आपके ऑक्सीजन लेवल फेफड़ों का 91 to 5 तक भी रह रहा है, 95 तक, तो आप ये मेडिसिन को दिन में 3 टाइम यूज़ करें। अगर 90 से नीचे है, 85 to 90 तक है, तो आप दिन में 4 टाइम भी ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है, फेफड़ों के लिए बहुत सपोर्ट करती है ये मेडिसिन। तो अब चलते हैं अपनी चौथी मेडिसिन की तरफ। चौथी मेडिसिन है हमारी एपिकॉक। अगर खांसी के साथ आपको उल्टियाँ आ रही हैं, वोमिटिंग हो रही है, तो आप एपिकॉक को यूज़ करें। साथ अगर छाती में खड़खड़ाहट है, बलगम रेशा वगैरह है, तो आप एपिकॉक के साथ एंटीमोनियम टार्ट, जो हमारी मैंने पहले जो मेडिसिन बताई है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी इससे फ़ायदा होगा। हमारी जो 5वीं मेडिसिन है वो है काली बीज। काली बीज 30 CH पोटेंसी में आपने यूज़ करनी है। ये भी गले में अगर आपकी खांसी फंसी रहती है, गला खुश्क रहता है, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। लंग्स की इन्फ्लामेशन के लिए, सोच वगैरह अगर फेफड़ों में हो तो उसके लिए भी ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन। हमारी जो लास्ट में मेडिसिन है वो है जस्टेशिया। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन मेडिसिन है लंग्स इन्फेक्शन के लिए, किसी भी किस्म की खांसी के लिए। खुश्क खांसी है, खांसी के साथ कोई रेशा, बलगम वगैरह आ रहा है, तो उसके लिए ये बहुत ही बेहतर मेडिसिन है। तो अगर आपको इन जो मैंने अलामात, सिम्टम्स बताई हैं, अगर अलामात आपको हैं तो आप ये वाली सिम्टम्स को मद्देनज़र रखते हुए आप मेडिसिन यूज़ करें, इंशाल्लाह फाका होगा। तो आखिर में लुसैन मेडिकल सेंटर की तरफ से मेरा यही पैगाम है कि इस वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हम यहाँ पे मुस्तहिक पेशेंट्स का हम फ्री में इलाज करते हैं, ताकि उनका जो है फ़ायदा हो सके और आपको भी सदका जारिया का स्वाब मिल सके। अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।